अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्लामाबाद में मौसम बहार का सीज़न जो है वो स्टार्ट हो चुका है। मेरे पीछे नाशपाती का एक दरख्त लगा हुआ है और इसके फूल भी जो निकल चुके हैं। पोलन जो है वो भी ख़तरा है, जो पोलन एलर्जी के मरीज़ हैं उनको भी चाहिए कि थोड़ी सी एहतियात करें। और क्योंकि मौसम जो है बहार, आपको पता है रंगारंग मौसम होता है, हर तरफ फूल खिले होते हैं। तो मुझे एक शेर याद आ गया कि फुल्लां ते बूर कोई ना, अल्लाह मेरा जानदा है मेरे सजना दा कसूर कोई ना। क्या बात है जी। ये जी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं मलक अब्दुल इस्लाम साहब। जी इस्लाम साहब, आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे? यहाँ कहते हैं ना आती बहार का इंतज़ार है, तो हम बहार का इंतज़ार कर रहे थे बहार और तो आ बहार गई आ गई, फूल भी ले आई। अब इंतज़ार है इस पे फल कब लगेगा, और हम तोड़ के हम खाएंगे। तोड़ के खाएंगे। कहते हैं ना कि फल मौसम दा गल वेले दी। तो आपने ये जो है ना अब इस मौसम में नज़र रखी हुई है इस नाशपाती के दरख्त के ऊपर, और वो आपने कहते वो हैं फल पेवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहार रख, तो हम भी उम्मीद पे लगाए बैठे हैं। अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहार आएगी, हमारी ज़िंदगियों में भी बहार आएगी और जो दुखी दिल हैं उनके दिलों में भी बहार आएगी इंशाल्लाह। लगता है आप बहुत कोई टेंशन में, नहीं परेशानी नहीं, में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, टेंशन नहीं है। हैं। लेकिन अच्छा वो क्या कहते हैं, कभी अंदर का एक शायर है ना, तबीयत भी है ना, अच्छा, शायर आपने भी फूल जागता। देखे हैं बहार के हाँ तो जी, आपके अंदर वो कहते हैं शायर कलियाना आ बछाना बाहों में, हम दिल को बिछाने वाले हैं। वाह क्या बात है। ये जी हमारे साथ हमारे कैमरा मैन थे अब्दुल इस्लाम मलिक साहब। तो देख लें जी, आज फूल भी खिले हुए हैं, बहार का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, और आप भी इंजॉय करें। अल्लाह हाफ़िज़।